सुबह से कोई कम नहीं था, इसलिए घर पर बैठा थे। अचानक एक कस्टमर पिक्चर भेजे, 5 पिन सॉकेट डैमेज किया। कस्टमर कहा ठीक करना है, सामान लेकर जल्दी आओ। मैं तुरंत स्कूटी लेके रास्ते पे निकल गए। थोड़ा सा देरी हुए, अभी रेल गेट बंद हैं। रेल गेट खुलने के बाद मैं दुकान पर चला गया। दुकान से 5 पिन सॉकेट एंड एमसीबी लेके चला गया कस्टमर के घर पे। 5 पिन सॉकेट एंड एमसीबी चेंज कर लिए और सभी कनेक्शन को जोड़ दिए। अभी मेरे यूट्यूब चैनल पे अनबॉक्सिंग, इलेक्ट्रिक वर्क एंड गैजेट्स क्या वीडियो देखने मिलेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके रखो।